हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त अजीत और आज की इस वीडियो में हमारे पास सुकैम का सेट आया हुआ है जो कि 250 वाट का है, यानी कि 250 वीए का। इसमें दोस्तों जो प्रॉब्लम आ रही है आप देख सकते हैं। जैसे हम इसमें स्विच ऑन करते हैं बैटरी से कनेक्ट करने के बाद इसमें इस तरीके की प्रॉब्लम आ रही है। जो इसकी मेंस की एलईडी है वो ग्लो करने लगती है, जबकि हमने अभी मेन 220 की वायर नहीं लगाई है। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने वायर नहीं लगाई है मेन 220 की, और यहाँ पे ये इंटीग्रेट कर रहा है मेन 220, यानी कि मेन सेंस कर रहा है। स्विच ऑन करते ही दोस्तों इस तरीके की इसमें बजर साउंड आने लगती है, और यूपीएस ऑन की एलईडी भी यहाँ पे ग्लो नहीं कर रही है। दोस्तों ये इन्वर्टर काफ़ी पुराना हो गया है और अब ये मार्केट में नहीं आता, लेकिन जिनके पास भी है काफ़ी ज़बरदस्त इसकी वर्किंग है और बहुत ही पावरफुल इन्वर्टर है तो 250 वाट में ही, लेकिन काफ़ी ज़बरदस्त इसकी वर्किंग है। दोस्तों प्रॉब्लम इसमें बहुत छोटी सी है, वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, लेकिन कई बार ऐसा होता है प्रॉब्लम छोटी सी रहती है और हमें ढूंढने में नहीं मिलती। पीसीबी हमने ओपन कर ली है। पीसीबी में आपको 3 ऑटो कपलर लगे हुए मिल जाएंगे जिनका नंबर होगा 4N35। आप देख सकते हैं, एक आपका वाइट कलर का है और आपका 2 ब्लैक कलर का है। इनका तीनों का नंबर एक ही है, 4N35 करके इनका नंबर होगा। एक आपका जो और वाइट कलर का दिख रहा है ये 3021 करके ऑटो कपलर है। अब आप ध्यान से देखिएगा, जो 2 ऑटो कपलर है ब्लैक कलर का 4N35, इसकी जो लेग है दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा डस्ट आ चुका है और इसकी लेग पे जंग लग चुकी है। दोनों पे देख सकते हैं, दोनों साइड से जो इसकी लेग है, फर्स्ट वाली ऑटो कपलर 4N35 पे और उसके बाद थर्ड वाली पे, दोनों की जो लेग है इस पर काफ़ी ज़्यादा डस्ट और जंग लग चुका है। अगर दोस्तों इस पर ज़रा सा भी डस्ट आएगा तो इसमें इस तरीके की प्रॉब्लम 100% आ जाएगी, चाहे आपका माइक्रोटेक हो या सुकैम हो। जो पहले माइक्रोटेक की ओल्ड वाली पीसीबी आती थी जिसमें ऑटो कपलर के माध्यम से चेंज ओवर करवाया जाता था, उसमें भी दोस्तों यही सेम प्रॉब्लम आती थी। जैसे डस्ट वगैरह उस पर जम जाए तो उसमें ऑटोमेटिक, यानी कि बैटरी से कनेक्ट करते ही उसमें मेंस की इंटीग्रेशन ऑटोमेटिक ग्लो करने लगी। जब हम उसको साफ़ करके अच्छी तरीके से क्लीन करके सुखा के लगा देते थे, प्रॉब्लम हमारी ठीक हो जाती थी। तो सबसे पहले दोस्तों हम पीसीबी को अच्छे से साफ़ करेंगे, उसके बाद दोनों ऑटो कपलर चेंज कर देंगे, क्योंकि जो लेग है उसकी वो जंग के कारण ख़राब हो गई है। अब हमें नया ही लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास 2 ऑटो कपलर हैं। हम दोनों को अच्छे से साफ़ करके उसके बाद उसको निकाल के इसमें नया ऑटो कपलर लगाते हैं, उसके बाद चेक करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं हमने दोनों ऑटो कपलर को चेंज कर दिया है। नंबर मैं एक बार फिर से आपको बता देता हूँ, 4N35 होगा इसका नंबर, और दोनों को हमने यहाँ पे नया लगा दिया है। उस वाले एरिया को अच्छे से हमने क्लीन कर दिया है, साफ़ कर दिया है। अब हम दोस्तों इसे बैटरी से कनेक्ट करके देखते हैं हमारी जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो गई या नहीं। तो यहाँ पे जो इसकी जो दोनों रेड और ब्लैक वायर है उसे हम बैटरी से कनेक्ट करते हैं। ब्लैक हमने पहले से ही कनेक्ट की थी, रेड यहाँ पे हम कनेक्ट करेंगे। तो ये हमने कनेक्ट कर दी इसकी वायर। अब आउटपुट सॉकेट में हम एक 200 वाट का बल्ब लगा देंगे, ताकि जब ये हमारा इन्वर्टर ऑन हो तो आपको अच्छे से बल्ब ग्लो करे, वो दिख जाए। तो अब हम इन्वर्टर को ऑन करते हैं। यहाँ पे जो इसकी ऑन ऑफ स्विच है वो हमें शॉर्ट करनी पड़ेगी, क्योंकि इसका जो पैनल होता है वो हमने बाहर निकाला हुआ है। तो यहाँ पे ऑन ऑफ स्विच हम शॉर्ट करते हैं। आप देख सकते हैं जो हमने आउटपुट में 200 वाट का बल्ब कनेक्ट किया था वो अच्छी तरीके से यहाँ पे ग्लो कर रहा है। प्रॉब्लम हमारी ठीक हो चुकी है। अब हमारे इन्वर्टर में एक ही कलर की एलईडी ग्लो कर रही है, जो कि यूपीएस ऑन की है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, और कोई एलईडी यहाँ पे ग्लो नहीं कर रही है और ना ही कोई साउंड आ रहा है। प्रॉपर तरीके से आप देख सकते हैं हमें आउटपुट भी मिलने लगा। प्रॉब्लम दोस्तों बहुत छोटी सी थी। तो वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, और चैनल पे अगर आप हमारे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही वीडियो देखने के लिए। अब चलिए दोस्तों इसे अच्छे तरीके से पैक करते हैं, उसके बाद आपको चार्जिंग भी दिखाते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं हमने इसके कवर को अच्छे तरीके से लगा दिया है, और जो इसके बैटरी के दोनों वायर थे उसे हमने अपने बैटरी से कनेक्ट कर लिया है। स्विच को अब हम ऑन करेंगे। यहाँ पे जो ऑन ऑफ स्विच है उसे ऑन करते हैं। ऑन यहाँ पे हमने कर दिया है। आप देख सकते हैं यूपीएस ऑन की एलईडी यहाँ पे ग्लो कर गई है, और हमारा आउटपुट हमें प्रॉपर तरीके से यहाँ पे मिल रहा है। और अब हम आपको चार्जिंग भी दिखा देते हैं। जो इसकी मेन 220 की वायर थी उसे हमने अपने मेन 220 बोर्ड में कनेक्ट कर दी है, और अब हम स्विच ऑन करेंगे। यहाँ पे हमने स्विच ऑन कर दी। आप देख सकते हैं मेंस ऑन हो चुका है। यहाँ पे ये ब्लिंक कर रही है, यानी कि हमारी बैटरी चार्ज हो रही है। यहाँ पे ये डायरेक्ट हो गई। अभी दोस्तों हमारी बैटरी फुल है, इस वजह से ये डायरेक्ट हो गई। तो हमारी दोस्तों जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो चुकी है। यहाँ पे ये बैकअप मोड पे भी अच्छे से काम कर रही है, चार्जिंग मोड पे भी अच्छे से काम कर रहा है। वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें। थैंक यू।